हेलो गाइस, तो हम ट्राई करने वाले चिकन तंदूर। देख सकते हैं ये आया हमारा मैरिनेट चिकन। अब ये वो भट्टी के ऊपर जाएगा, अच्छे से प्रॉपर शेप में लगा देंगे भैया। देख सकते हैं आप भट्टी के ऊपर, उसको अंदर से आग लगा देंगे। और ये देख सकते हैं अमूल बटर लगा दिया भैया ने अच्छे से। देख सकते हैं कितने क्वांटिटी में अमूल बटर लगा दिया भर भर के, और अच्छे से टर्न कर देंगे उसको और अच्छे से गर्म करेंगे। देख सकते हैं पूरा ब्लैक होने देंगे। देख सकते हैं आप, और हमारा रेडी हो गया। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें।